Very good evening to everyone. This is Simran Singh here on your right side. First of all, thank you so much for this unexpected and fresh take on love. My question is to the primary cast. Since the tagline is set love free, so what is the one thing in you that you still think that you need to set free from yourself? To Anil sir, Sonam, Rajkumar and Juhi ji. Aap se jaan chahenge. कौन है भैया ये यहाँ पे सर कैन यू स्टैंड बिकॉज़ कहीं दिख ही नहीं रहा है यार पापा जी तुसी हो हाँ जी मैं ना किए थोड़ा सिमरन सिंह हाँ जी यार बड़े अंग्रेजी में अच्छी बोल रहा तू यार थैंक यू पाजी थैंक यू वेरी गुड यार सो हाँ हिंदी में बोलना यार मैं थोड़ा अंग्रेजी मेरी थोड़ी प्रॉब्लम है सर आपके सामने हमारी अंग्रेजी क्या है बताइए बोलिए क्या सो जैसे ही टैगलाइन है फिल्म का सेट लव फ्री सो व्हाट इज द वन थिंग इन यू दैट यू स्टिल फील दैट वी नीड टू सेट that one thing free from our life I think everything yaar I think everything should be free ho jaye har cheez to you know kamal ho jaye especially love I think love is is so beautiful and especially when you know it's about two souls it's about two human beings isse better kya cheez ho sakti hai ki two human beings in love two souls in love and if they can be set free and the people are not judgmental about it It's fantastic, absolutely. You know, people can talk and give statements about people who hate each other, people who, want to kill each other. But if there are two souls, two human beings, and human beings who are in love, why not celebrate that? Why not enjoy that and set them free? Wow. Sonam, Rajkumar, or Juhi ji, please, aapka bhi, what's the thing? What's the one thing that you... I think we live in a free country. Maybe I'm not supposed to say what I'm going to say, but yeah. We live in a free country, and we should be free in our thoughts, in our speech. And I think we should just stop judging people on the basis of, you know, caste or their religion or color. So I think that's the only thing I would pray and hope for, ke hum log insaan ko insaan ki tarah dekhe, aur unke judge na kare kisi aur cheez se. Because that's the most beautiful thing when you love another human being. Sonam? Freedom is something that is... Honestly, I read something on Twitter recently that our forefathers fought very hard for our freedom. And even no matter what we go through in our lives right now, the very fact that we are free, we should take advantage of it. So what, adding to what Raj said, we are free right now. So when we look at other people, let's not kind of put them in shackles of our judgment. Because that is something that happened to us and our forefathers before. Whether it's color, whether it's, caste, whether it's sex, whether it's sexuality, whether it's anything, I think we need to set people free from our own judgment. Because our freedom is also from judgment and it was very, very hard earned. इन सब ने कुछ ना कुछ कह तो दिया है तो मेरे लिए क्या बचता है आई जस्ट से द सेम थिंग इन हिंदी आई फील कि हम सब ये सोचते हैं कि लोग क्या कहेंगे बस यू जस्ट हैव टू सेट योरसेल्फ फ्री फ्रॉम दैट माय नेम इज सोहेल यहाँ पर अनिल जी लुकिंग वेरी हैंडसम एंड वेरी स्मार्ट एज यूजुअल Thank you, sir. Thank you very much. मैंने कहा ना फिल्म entertaining है. Guys, हाँ तो बहुत ज़रूरी है. I know my daughter is embarrassed by me. Obviously. But उनको झेलना पड़ेगा मुझे. हाँ. इतने सालों से झेल रही है. तो हाँ क्या सवाल है? हाँ अनिल जी जैसे आजकल बच्चे बहुत smart हैं in fact like you know they as a parents like हमको बहुत बार ऐसी चीजें भी हमको सिखाते हैं and Sonam is as a daughter come friend also. तो कहीं कोई सीन्स में या कहीं यू नो व्हाइल वर्किंग सोनम यूज्ड टू टीच यू समथिंग यू नो ऐसा कुछ सोनम टीचेस मी एवरी डे यू नो एक्चुअली टू बी ऑनेस्ट विद यू शी इज सो ब्रेव शी इज सो ऑनेस्ट शी इज सो होपफुल ऑफ लव जेनरोसिटी ग्रेस डिग्निटी इंटेलिजेंट वेल रेड और ये सब चीजें मैं थोड़ी थोड़ी ले रहा हूँ सोनम से टू बी ऑनेस्ट विद यू आई एम बीइंग वेरी ऑनेस्ट यू सी क्या होता है मुझे लगता है कि कभी कभी इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू लर्न फ्रॉम यंगस्टर्स राज जब बात करता है राज को मैं ऑब्जर्व करता हूँ बहुत सीखता हूँ मैं एंड आई थिंक वन ऑफ द रीजन फॉर माई लॉन्जेबिलिटी एज पीपल से यार तू इतना हाउ डू यू लुक सो फिट
how you know longevity hai itne saalon se kaam kar raha hai mujhe lagta hai I'm a good listener I listen to people and I think that's the quality everybody should have so I listen I observe and jo jo achhi cheeze hoti hai main sabse le leta hu तो बहुत सी चीजें मैंने सोनम से ली हैं और सोनम से मुझे भी लोग बोलते हैं लॉन्जेविटी ना मैं सुनता हूं ना मैं अच्छी चीज लेता हूं तो ये पूरा ये पूरा ट्रू नहीं है एक्सेप्शंस आर ऑलवेज देयर इन लाइफ एंड विनोद चोपड़ा विदु विनोद चोपड़ा वन पीस है पूरे दुनिया में अच्छा सोनम आपसे भी जानना चाहेंगे कि यू नो योर फादर बट देन प्रोफेशनली आप सेट पर साथ में थे तो व्हाट डिड यू रियली लर्न हाउ डिड यू यू नो ऑनेस्टली क्यूरियोसिटी इज समथिंग दैट इज some dies within people after they grow up. My dad, in a very nice way, hasn't grown up with his, because his curiosity is just unquenchable. When you're curious and you always feel you're a student, I think that is a quality I hope to have imbibed from him, to constantly learn, to constantly ask questions, to constantly be better and to never think that I've done enough. Because once you've realized you've done enough, then you're old and you've aged and you're done. Hi. Hi. This Hi. Is Atika Faruqi from Colors. Shelly, I want to ask you, I'll just sit down and do that. No, please, you can stand up, yeah? Camera. Okay. Half, yeah. Yes. Shelly, religion is an overrated concept all over the world these days. Yes. Interreligious marriages is an overrated concept in India right now. A North Indian man is most likely to marry a North Indian woman. A South Indian woman is most likely to marry a South Indian man, mm-hmm. thereby implying that culture is more important than religion. एक बहुत खूबसूरत फिल्म आई थी केदारनाथ बहुत अच्छी फिल्म भी थी और लोगों ने बहुत उसको सराहा लेकिन बहुत कुछ लोग बहुत कम लोग एक ग्रुप बनाकर ट्विटर पे या कुछ ऑनलाइन मीडियम्स पे जिसको ट्रोल्स कहते हैं जो बाकायदा पे ट्रोल्स होते हैं उसके खिलाफ एक कैंपेन खड़ी करने की कोशिश की लेकिन जब भी कोई चीज़ बहुत ज़्यादा दबाई जाती है वो और ज़्यादा खुल कर उस पर बगावती तेवर आ जाते हैं आपकी फिल्म एक बहुत खूबसूरत टॉपिक पर बनी है What is your opinion on this entire matter? Ki religion, it has started, a few people have actually started pushing religion in our personal lives, in each and everything that we do, in the person we will choose to marry. It should not be done. Aapki raaye. And if anybody would want to respond to this. So let me understand this. So your last part of your question was that what do I think of the discrimination against religion? Is that? While marrying someone. Somewhat just while like marrying someone, why should it be a factor at all? Yeah. So, you know, it's easy for us to say that it's taken a back seat and there are other elements that have come in. Actually, if you think about it in reality, that's not so true at all. People, when, as we are growing up, you know, we are shaped by our community, by our society, by our families. And even though nobody teaches us, we, like children, we absorb like a sponge, what the society tells us, what the community tells us, what the family tells us. So we actually grow up with these paradigms, not even knowing that those have become a part of who we are, okay? So the idea is that at some point in time, we need to look back at our own perspectives and decide, hey, maybe, did I even plan to use this thought, or was it just planted there in my brain right from beginning, and you accept it? So which is what I think we are also trying to say in our film, is that let's all maybe try and change our perspectives, because I guarantee you, I promise you, I truly believe this, that there is no problem in the world that cannot be changed by just changing your perspective. It all goes away. So, which is what we are trying to do, and I hope that if even a handful of people walk out with questioning their perspective, not even changing it, I think I will be very, very, very happy. मेरा सवाल अनिल सर से, सर राहुल यर फ्रॉम द फिल्मी चर्चा, सर 27 साल पहले एक फिल्म आई थी 1942, जिसमें गाना था एक लड़की को देखा तो ऐसा लगा. और आज वो फिल्म का टाइटल है, आपकी फिल्म का टाइटल बन चुका है. तो इन 27 सालों में क्या कुछ बदला है सर? इस लाइन से आप पहले कितने वाकिफ थे और आज कितने वाकिफ हैं? अगर सीधे शब्दों में कहें तो उस टाइम एक लड़की को देखा तो कैसा लगा और आज के दौर में एक लड़की को देखा तो कैसा लगा?
बड़ा सीरियस क्वेश्चन है तो उसका सीरियस जवाब देना पड़ेगा. 27 साल पहले मैं गा रहा था और आज कोई और गा रहा है. ये फिल्माया गया है राजकुमार राव जी पर और सोनम जी पर. बैकग्राउंड में ये गाना और बहुत ही खूबसूरत गाना है. रोचक साहब यहाँ हैं जिन्होंने इसे कंपोज किया है, इन्होंने लिखा है. एंड इट्स आई थिंक वन ऑफ द यू नो बेस्ट रेंडरेशंस बिकॉज वाज यू नो इतना खूबसूरत गाना था, इतना उम्दा गाना, इतना आइकॉनिक गाना है. और फिर दोबारा उसे यू नो रेंडर करना बड़ा मुश्किल था. मैं इसे रीमिक्स बिल्कुल नहीं कहूँगा क्योंकि मुझे ये लव पसंद नहीं है. इसको यू नो कहीं ना कहीं उसे संवारने की कोशिश की है, कुछ अलग करने की कोशिश की और बहुत खूबसूरती से किया है. कॉन्ग्रेचुलेशंस. तो डिफरेंस यही है, 27 साल पहले मैंने गाया था मनीषा जी के लिए और इस बार राजकुमार राव और सोनम जी के ऊपर है. दैट इज द डिफरेंस. और बाकी सब चीज़ें हम लोग आपस में मिलेंगे और बात करेंगे, फिल्मी चर्चा करेंगे. जी सोनम जी, आपसे सवाल था. अनिल सर का 40 साल पूरा हो चुका है इंडस्ट्री में और आपके 11 साल. तो जो आपका आप दोनों के बीच जो बिहेवियर रिलेशन है घर पे, तो उससे कितना अलग था शूटिंग के दौरान सेट पर? मैं पापा के घर में 30 साल से रह रही हूँ तो उनके 40 साल में. बट हमारी जो रिलेशनशिप है सेट पे प्रोफेशनल थी. ऑनेस्टली मैं बहुत डरी थी एक्चुअली पहले दिन सेट पे. आई वॉज वेरी नर्वस, आई नॉट स्लेप्ट द नाइट बिफोर. आई वॉज वेरी स्ट्रेस्ड आउट एंड बहुत ही आसान सीन था. वो सीन है भी नहीं अभी फिल्म और काटा है. हाँ पर ठीक, राजकुमार ने मेरा सीन जाके काट दिया. नहीं नहीं वो रविश डैड मैंने काटा है, वो अगली फिल्म में डालूंगा. एक और फिल्म में चोपड़ा ने काट दिया. बट यू नो मैंने सीन किया, मेरा जो टेक था मैंने किया और शैली ने एक क्या दो टेक में, एक टेक में दो टेक में हाँ कर बोले वेरी गुड. तो आई वाज लाइक हाय थैंक गॉड. तो उसके बाद फिर रिदम में हम पड़ गए बिकॉज लाइक यू सेड इतने साल हम सेट पे रहे हैं कि वो अपने जहन में आ गया, रिदम में आ गया है. तो बट व्हाट वाज रियली नाइस कि जब हम ये शूट कर रहे थे मेरी शादी की प्लानिंग हो रही थी तो थोड़ा टाइम वहाँ वेस्ट नहीं हुआ, तो हम सेट पे बैठ के करते थे इन बिटवीन टेक्स. सो दैट वाज शैली हैड टू गो थ्रू दैट एज वेल. सो आई थिंक इन अ वे इट वाज अ गॉड सेंड दैट वी डिड दिस फिल्म टुगेदर राइट बिफोर माय वेडिंग बिकॉज आई डोंट नो हाउ वी वुड हैव फाउंड द टाइम टू मीट ईच अदर अदरवाइज. राजकुमार जी आपसे, अनिल सर इंडस्ट्री के सबसे एनर्जेटिक एक्टर हैं सभी जानते हैं, तो आपका क्या एक्सपीरियंस रहा इनके साथ? इनके साथ पहली मूवी आपकी, दूसरी मैं भी एकदम जानता था और मैं सर के साथ पहले टाइम स्पेंड कर चुका हूँ. मैं उनको बहुत साल पहले भी मिला था, जब मुझे मेरा पहला नेशनल अवार्ड मिला था तो दिल्ली में सर मिले थे और सर ने तब भी मुझे बहुत एनकरेज किया था. एंड इट वाज अ वाव मोमेंट फॉर मी. जब हमने साथ में काम किया तो मैं उनका जो डेडिकेशन है ना काम को लेकर, जो सोनम कह रही थी कि एक क्यूरियोसिटी है, एक स्टूडेंट जैसे वो बिहेव करते हैं, वो एकदम ऐसे ही करते हैं. वो बहुत पैशन से काम करते हैं, जब तक परफेक्ट टेक ना मिल जाए करते रहते हैं. और कई इतना मुझे यू नो आई यूज टू फील वेरी स्मॉल व्हेन ही यूज टू कम एंड आस्क मी कि राज तुझे क्या लग रहा है, ठीक हुआ है. एंड यू नो दैट्स हिज कमिटमेंट टुवर्ड्स हिज वर्क. ही हैज नो ईगो व्हेन ही इज वर्किंग. ही वांट्स टू मेक थिंग्स बेटर एवरी टाइम. आई थिंक वो मैंने इनसे बहुत सीखा है कि नो मैटर आप कितने बड़े स्टार बन जाए, कितने सालों से काम कर रहे हैं, बट हर फिल्म आपकी एक नई फिल्म है, एक पहली फिल्म है. जूही जी आपसे सवाल था, काफ़ी दिनों के बाद मैम आप रोमांटिक फिल्म का हिस्सा बने, तो इतने दिनों के बाद आप इस फिल्म का हिस्सा बने, तो क्या कुछ बदलाव आया है, क्या कुछ प्रॉब्लम भी आई, कोई समस्या इतने दिनों के बाद? क्या कुछ बदलाव आया है कहाँ, क्या आई डिडंट गेट इट, आई एम सॉरी. ओहो अच्छा, क्या कहूँ इसमें, क्या कहूँ मैं कि कितना बदलाव आया है. आई थिंक Not really. A great script is a great script. और मैं सिर्फ इस बात पर खुश थी कि ये स्क्रिप्ट सुनकर कि यू नो विनोद जी ने और शैली जी ने मुझे मौका दिया है इस फिल्म में. They have chosen me to be a part of this film. I can't tell you how happy I was to have a film which I could be so excited about. क्योंकि मज़ा आता है एक एक्टर को जब एक अच्छी स्क्रिप्ट सुनते हैं तो लगता है कि वाह अच्छी फिल्म बनेगी ये, तो इसमें जम के काम करो, तो दिल से जाते हैं काम पर. सो
I feel nothing really changes. I felt that way, and I enjoyed so much. I know Anil ji ke saath main salaam e ishq ke baad ab kaam kar rahi hoon, aur sab poochte hain ki bhai unke saath kaam karne kaisa laga aapko. Of course it was wonderful. Anil ji tab bhi jaise ki rajkumar keh rahe hain ki bahut committed pehle bhi hote the, ab bhi hain, aur unka enthusiasm bilkul jaise ek unche hi level par rehta hai sur all day sham tak. हम लोग गिर रहे होते हैं और अनिल जी फिर भी रेयरिंग टू गो होते हैं. मगर और बहुत बहुत मज़ा मुझे इस बात का आया कि आई वॉज ऑन द सेट्स विद राजकुमार एंड विद सोनम. इन यू नो देयर दिस जेनरेशन एंड टू वॉच देम, टू ऑब्जर्व हाउ दे वर्क, व्हाट दे आर थिंकिंग, फॉर मी दैट वॉज वंडरफुल. Raj, hi. Nikita here. I want to ask you a question. Actually, it was a conversation between a lot of my colleagues, and you know, I thought that maybe I should ask you this. When a lot of people were comparing how your performance, and you have now reached a league of Ranveer, and you know, it's kind of like the triple R thread that's happening. So, you know, it was just a curiosity that I wanted to ask you. When, you know, people like that probably even come up to you and ask you about it, how do you feel about it? I take it as a compliment. I'm a huge fan of both Ranveer and Ranveer. I think they're doing tremendously good. I'm looking forward to Gully Boy, myself, and Ranveer's next, Brahmastra. So I take it's overwhelming. I take it with a lot of gratitude, because then at least you're comparing me with two great actors. And I mean, but my thing is, I always say this, but I would, like, you can of course always say these three R's are the new, whatever, like stars or the upcoming actors. But my thing is, when I never see competition in any art form. I think it's a very pure art form, especially acting, because you're dealing with emotions. I can't say I cry better than the other actor. So I think you just have to grow with every film as an actor, and let people decide, you know, what they want to say. So I take it with a lot of gratitude, but I just want to grow with every film, and I just want to push myself with every film. Vidhu ji, aapse ek question hai. Since the tagline is set love free, I would like to probably pose a question free, as in I'm quite sure that you would be expecting the question regarding Mr. Raju Hirani and everything that has happened since the controversy about the Me Too allegations against him that broke out. So, and I want to know from your point of view, because we've not heard anything from it. I mean, your wife also came forward and did release a few things in that article that had come out in Huffington Post. So if you could like to put in your version for me. You will, this stage here is for something else that's extremely important, perhaps as important as what you're saying. So I'm saying this opportunity we should use to talk about this issue, and that, of course, at the right time, we will talk. Thank you. Vidhu sir, aapse sawal hai ki ek ladki jab 1942 film aapke state se kahan hai aap state se 1942 लव स्टोरी जब आप लेके आए थे, उस वक्त आर डी बर्मन साहब ने बिल्कुल बैक सीट ले लिया था, फिल्में नहीं कर रहे थे, फिल्में नहीं मिल रही थी, फिर अचानक से इस फिल्म से जुड़े, उनकी आखिरी फिल्म भी रही. आपकी क्या यादें जुड़ी हुई हैं और उनकी पूरी जर्नी को किस तरह से देखते हैं आप? देखिए, जब ये लड़की को देखा गाना बनाए, तो आई थिंक रोचक ने कुछ 20-25 बार तो बनाया होगा विदाउट एग्जैजरेशन. पहला बनाया तो कैंसिल कर दिया, दूसरा बनाया तो कैंसिल कर दिया, क्योंकि जब मैं ये सुनता हूँ, और मुझे हमेशा आर डी बर्मन और जावेद अख्तर, हमने इनका, और ये जावेद अख्तर ने लाइन लिखी हुई है, ये हमारी लाइन नहीं है, एक लड़की को देखा तो ऐसा लगा, उन्होंने कहा कि वो लीडो से आ रहे थे आर डी के घर में, लाइनें नहीं थी, घबरा रहे थे हमको मिलना है, तो वहाँ उन्होंने गाड़ी में ये लाइन लिखी है. और ये गाना बना भी कैसे है, और जो आज 27 साल के बाद, आई डिडंट नो 27 ईयर्स हैव पास्ड, कि ये गाना था ही नहीं फिल्म में, तो जावेद साहब ने कहा यार गाना, मैंने कहा नहीं होगा यार, नहीं हो सकता, अनिल न हो सकता. तो जावेद साहब ने कहा मैं लिखूंगा, मैंने कहा आप लिख लीजिए, पर होगा नहीं. तो इस चक्कर में जावेद साहब आ रहे थे, अब गाना भी नहीं था उनके पास, तो आर डी बर्मन बैठा था, ये रोचक खास सुनना चाहिए, और जावेद साहब ने कहा क्या लाइन है, तो कहते सर एक लड़की को देखा तो ऐसा लगा. मैंने कहा यार ये तो ठीक है, आगे क्या है, उनके पास कुछ नहीं था. तो कहते हैं जैसे जैसे खिलता गुलाब, जैसे शहर का ख्वाब, जैसे उजली किरण, जैसे बन में हिरन, वो ऐसे ही बोलते जा रहे. एंड एज ही वाज सेइंग, आरडी टुक हिज हारमोनियम एंड स्टार्टेड, एक लड़की को देखा तो ऐसा लगा.
This song was made within 5 to 6 minutes. Matlab literally, and it's like, jaise khilta gulab, jaise shayar ka khab, jaise. Maine inse kaha rochak ko ki sirf unka jo interlude hai, usko hum haath laga sakte hain, ye gaane ko hum touch nahi kar sakte. हमने वही किया जो रोचक ने ब्रिलियंटली किया, जो उसका इंटरल्यूड है, टणंग टणंग टंग टंग टणंग टणंग टंग, उसके ऊपर ये पूरा गाना बना। और मैं आपको एक बात कहूंगा, और ये सबके लिए इस फिल्म से जुड़ी हुई बात है, कि इनसिक्योरिटी ग्रेट आर्टिस्ट को क्या करती है, ये भी आप जरा सब जो आर्टिस्ट लोग हैं, गजल रोचक हम सब ध्यान से सुन लें, इन लोगों सोनम वोनम की जनरेशन में बात हुई नहीं है। आर डी बर्मन ने जब ये गाना बनाया, दूसरे दिन मुझे सुबह फोन करता है, क्योंकि आर डी बर्मन को कोई छू नहीं रहा था उस वक्त, ये बात तो आपको पता है, मैं दोबारा रिपीट नहीं करूंगा। कहता यार गाना तो बन गया जूही, पर यार तूने यार मेरे को म्यूजिक नहीं डालने दिया, वो खाली टड़ंग टड़ंग, बहुत मैं वायलेंट डालूंगा उसमें, कोरस डालूंगा। ये सुदामा जो उसका घर में था, उसने सुना, कहता क्या है ये गाना, इसमें कुछ है ही नहीं। तो मैं घबरा गया, मैंने कहा ये इनसिक्योरिटी में गाना खराब कर दें, क्योंकि गाने में कुछ था ही नहीं, अगर आप गाना सुने तो कुछ इंस्ट्रूमेंटेशन है ही नहीं। मैंने कहा नहीं दादा, मैं वो शूटिंग में साइकिल चलाएगा ना अनिल, तो टिंग टिंग बेल आएगा, फिर वो यू रिमेंबर दैट साइकिल शॉट। तो मैंने उनको सच में उल्लू बनाया कि मैं बहुत साउंड्स होंगी, वो सब मैं करूंगा, फिर वो सब करके आपको बताऊंगा। तो इनसिक्योरिटी ग्रेट आर्टिस्ट को कभी होनी नहीं चाहिए। आप फिल्म बनाते जाइए, हमने ये फिल्म बनाई है, जैसे कह रहे हैं सब लोग, बड़े दिलो जान से बनाई है, आपको अच्छी लगेगी तो हम बहुत खुश होंगे, आपको अच्छी नहीं लगेगी हम एक और बनाएंगे, कोई टेंशन नहीं है, आगे बढ़ो। एक्सेलेंट। हेलो पीतू, पीतू दिस इज ज्योति वेंकटेश हियर। सिंस अनिल, सोनम, राज एंड जूही हैव ऑलरेडी स्पोकन ए लॉट अबाउट देयर कैरेक्टर्स इन द फिल्म, आई जस्ट वांट टू आस्क टू क्वेश्चंस, वन टू यू एंड वन टू विजय हु इज प्रेजेंटिंग द फिल्म। पीतू, यू आर सपोज टू बी नोन एज अ वेरी टफ टास्क मास्टर फॉर ऑल योर डायरेक्टर्स, luckily Rajkumar Hirani and you could establish a kind of rapport and chemistry, so I have been making film one after another with him. So now when your own sister is directing the film for you, how tough was it for you to acclimatize yourself with her? Very tough. Matlab so tough you won't believe how tough it was, because chakkar kya hai, sunti nahi hai, aur behan hai to aur problem hai, ghar mein problem aata hai कि ये सीन काट दिया, वो बोला ना सोनम ने मेरा सीन काट दिया। लेकिन व्हाट हैपेंस, आई हैव टू टेल यू दिस, दैट इन ऑल माय फिल्म्स, ऑल राजूज फिल्म्स इंक्लूडिंग द लास्ट वन, देयर वाज ऑलवेज रीशूटिंग, देयर वाज ऑलवेज समथिंग। मैंने 15 दिन सब एक्टर्स के लिए थे, राजकुमार राव के, अनिल कपूर के, सोनम, एवरीबडी मैंने ब्लॉक किए हुए थे कि भैया मैं फर्स्ट कट देखूंगा, मैं सेट पे एज यू नो जाता नहीं हूं, तो ये रीशूट तो कुछ ना कुछ होगा। ये पहली फिल्म है मेरे करियर की, and I've done Parinita with a new actor, director, बहुत जड़े, from Sanjay Bansali, Raju Irani, बहुत नाम ही नाम है, Pradeep Sarkar। तो ये पहली फिल्म है मेरी जिसमें मैंने एक दिन भी reshoot नहीं किया, and the credit goes to this first time director। And but I have to add something.